नमस्कार ठाणे डेली न्यूज मध्ये रंजना पाटील आपले सर्वांचे हार्दिक स्वागत करते आपल्या शहरातील घडामोडी पाहण्यासाठी आताच आमच्या चॅनलला लाईक जरूर करा सर्वात पहिले आपल्या मोबाईल वर बदलापूर अत्याचार प्रकरणी उल्हासनगर मध्ये श्रीराम चौकात महाविकास आघाडीच्या वतीने तिरव आंदोलन चिमोकलीला न्याय द्या नरक हरामांना फाशी द्या काडे झेंडे घेऊन घोषणाबाजी करण्यात आल्या चला तर पाहू या ठाणे डेली न्यूज हमेशा एक पाऊल पुढे आमच्या दे देशाची आमच्या राज्याची आराजकतेकडे वाटचाल चालू आहे आम्ही जर जागरूक झालो नाही तर या बांगलादेश किंवा जशी अवस्था झाली तशी अवस्था या भारत देशाची होती महाराष्ट्र राज्याची हो बेरोजगारी प्रशासन वातावरण या, या मत है बदलापुर में साढ़े तीन चार साल की लड़कियों के ऊपर अत्याचार होगा तो उसके निषेध में बदलापुर में आंदोलन हुआ था और बदलापुर की जनता ने आंदोलन किया था उसके उन आंदोलनकर्ता के ऊपर गुना दाखिल करके गुना दाखिल करके उन मांग थी गुनगार तो है महाराष्ट्र में असुरक्षित है महिलाओं को पंद्रह सौ रुपया दे रहा है लेकिन उनकी सुरक्षा नहीं है सीधी डिमांड सीधी मांग उस आंदोलनकर्ता की थी लेकिन इस शासन ने कुछ सुना नहीं और उसके बदले में मतलब उसके आक्रोश में महाविकासाड़ी ने बंद का ऐलान किया था लेकिन वो कोर्ट ने वो भी पाबंदी लगा दी आप बंद करना अगर इस अगर का थी आपकी नेताओं ने लोगों का आक्रोश प्रदर्शित करने के लिए तो अगर आक्रोश प्रदर्शित नहीं होता उसका अलग मोड आता है फिर श्रीलंका जैसा बांग्लादेश जैसा यह आंदोलन होगा वो वो नहीं होना चाहिए इसके लिए आज का निषेध आंदोलन यहाँ रखा था पूरे महाराष्ट्र ने उल्लासनगर में भी आज शिवाजी चौक में श्रीराम चौक में यहाँ प्रभु श्रीराम का नाम है माता सीता का रक्षण करने के लिए रामायण घटा और हमारे यहाँ सीता का हरण रोज हो रहा है इस सरकार के टाइम इस सरकार के टाइम क्राइम रेट बढ़ गया बेरोजगारी बढ़ गए महंगाई बढ़ गई इसका निषेध करने के लिए आज का निषेध आंदोलन में उल्लासनगर और कल्याण वासियों की तरफ से इस उदासीन सरकार का निष्क्रिय सरकार का निषेध करता हूँ और हमारे गृह मंत्री उनका राजीनामा बदलापुर में जो एक बच्ची के साथ में जो दुष्कर्म हुआ है और उसके साथ साथ में ऐसे पांच जगहों पे हुआ है नासिक में हुआ अकोला में हुआ उड़न में हुआ यानी कि ऐसे छह जगहों पे ये अत्याचार बच्चियों पे हुआ है तो ये इनकी सरकार में भारतीय जनता पार्टी ये मिडडे की सरकार है इसमें जो भी अत्याचार बढ़ रहे हैं और वो बढ़ते ही जा रहे हैं इसलिए सभी जो महाविकास अगाड़ी के तरफ से शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे जी के तरफ से और उन्होंने सबको जागरूक किया चालाक किया उसी प्रकार से राष्ट्रवादी शरद चंद्र पवार और कांग्रेस के तरफ नाना पाटोले वगैरह हम सब विकास अगाड़ी के लोग जागरूक होके सभी कार्यकर्ता जागरूक तो होके ये लड़ाई लड़ेंगे और आने वाले विधानसभा की विधानसभा में ये ये सरकार को यहाँ से साफ करेंगे ये हमारा ये सरकार को इशारा है इसीलिए यहाँ पर आज आंदोलन किया हमारे बुढ़ारे साहब धनंद बुढ़ारे साहब और महाविकास आघाड़ी के तरफ से सभी लोगों ने मिलकर के यहाँ पे आज श्री राम उल्लास नगर तीन में ये बड़ा आंदोलन किया है एक निषेध ये निषेध है निषेध किया है कोर्ट का आदेश होने के कारण से ये निषेध किया है तो ये इशारा है ये सरकार को तो सभी कार्यकर्ता आगे की लड़ाई के लिए तैयार रहे सभी नेता तैयार रहे कार्यकर्ता रहे और हम लोग ये सरकार को उखाड़ फेंकने का काम आने वाले विधानसभा में करेंगे आज एका शाळेमध्ये मुली सुरक्षित नाही शाळा म्हणजे काय आपलं एक विद्याचं मंदिर आहे जिथे आपण शिक्षण घ्यायला जातो तिथेच मुली सुरक्षित नाही तर कुठे कुठे लावून एक अशी होती की शिवाजी महाराज आपल्या स्त्रीला त्या ठिकाणी मान द्यायचे सन्मान द्यायचे तिची साडी जोडी घेऊन ओटी भरून तिला आणि आज एका बलात्कार होतो एखाद आपल्या महाराष्ट्रासाठी शोकांतिका आहे एक हॉस्पिटल एक डॉक्टर म्हटलं म्हणजे डॉक्टर हा देवाचा दुसरं रूप असतो तो माणसांचा प्राण वाचवत असतो आज डॉक्टर सुरक्षित नाहीये तर अशा प्रकारे आपला जो महाराष्ट्र आहे तो काही राजकारणामुळे आज त्याची पूर्ण पातळता ही ढासळत चाललेली आहे म्हणून आम्हाला सगळ्यांना न्याय पाहिजे आजची जी स्त्री आहे ती सक्षम आहे परंतु त्या स्त्रीला कुठेतरी कमजोर करून ठेवलेला आहे पण मला या ठिकाणी एकच सांगायचं आहे स्त्री ही कमजोर नाही आणि आम्हाला निषेध आहे झालेल्या घटनेचा आणि आम्हाला हा न्याय हा मिळालाच पाहिजे मिंदे सरकारचा निषेध निषेध निषेध